क्या आपने कभी सोचा है कि विमान लैंड करते समय लाइट्स क्यों डिम कर दी जाती हैं? ये कोई बिजली बचाने का तरीका नहीं है, बल्कि आपकी सुरक्षा का मास्टर प्लान है। लैंडिंग या टेक ऑफ के समय अगर कोई इमरजेंसी हो जाए और आपको तुरंत बाहर निकलना पड़े, तो डिम लाइट्स आपकी आंखों को बाहर के अंधेरे माहौल के अनुसार एडजस्ट कर देती हैं। इससे अगर रात में विमान से निकलना पड़े, तो आपकी विजन पहले से तैयार होगी और आप तेजी से रिएक्ट कर पाएंगे। और हां, डिम लाइट्स से केबिन क्रू बाहर के रनवे और इमरजेंसी लाइट्स को भी आसानी से देख सकता है। यानी ये एक छोटी सी ट्रिक जो आपकी जान बचा सकती है।